मेरा नाम वासुदेव है और मैं बड़गना से हूँ। तो मैं लगभग 3-4 साल से सरकारी अस्पतालों में और प्राइवेट में सब जगह गया, तो मुझे वहाँ पर बहुत दिक्कत हुई, यानी कि मेरे बच्चे का हाल ठीक नहीं हुई। क्या समस्या क्या थी इसको? समस्या इसकी छाती में जैसे कफ की समस्या थी। जो भी दवाइयाँ देते थे प्राइवेट से या सरकारी से, 1-2 दिन ठीक रहता था, उसके बाद फिर से इसकी तबीयत वैसी हो जाती थी। तो ये बहुत गंभीर समस्या रही मेरे लिए। तो उसके बाद मैंने वैद्यशाला के बारे में सुना, फिर मैंने बोला थोड़ा सा इसको भी ट्राई कर लें। फिर मैं एक बार आया, फिर मैंने यहाँ पर की दवाइयाँ स्टार्ट कर दी। तो इससे पहले महीने में ही काफ़ी असर हुआ। तो कितने समय से समस्या थी बच्चे को? ये लगभग जब 1.5 साल का था, तो उसी टाइम से लेकर जब बच्चे की उम्र 1.5 साल की थी। 1.5 साल। अभी कितने साल का बच्चा? अभी हो गया है 5 साल का। लगभग हम मान के चलिए 3.5-4 सालों से इसको जुकाम की समस्या लगातार बनी हुई थी। लगातार थी या कभी कभी होती थी? जैसे लगातार भी बोल सकते हैं, और बीच बीच में जैसे मौसम चेंज होता था तो लगभग मतलब ज़्यादा काफ़ी होती रहती हफ्ते थी बीच में में। लगभग एक बार तो डॉक्टर के पास जाना बनता था। अरे तो ठीक है। तो जब वैद्यशाला में यहाँ पर आए तो वैद्य जी से मिले, तो उन्होंने इस समस्या का हल बताया कि इसका कोर्स करना पड़ेगा, 3 महीने का है। तो अभी तो 2 माह ही हुए हैं और बच्चा बिल्कुल तंदुरुस्त है। और इसके अलावा भी कोई और समस्या भी थी? और समस्या इसको पेशाब की समस्या थी, जैसे रुक रुक कर पेशाब आना। ठीक है। तो वो भी थोड़ी सी, मतलब पेशाब खुल के नहीं आता था और बार बार पेशाब करने बार जाता था, ये वैसा ना? बिल्कुल जी। तो अभी उसमें लाभ लगा या नहीं अभी तक? जी बिल्कुल लाभ हुआ है, थोड़ा थोड़ा तो काफ़ी हद तक रुक गया है। ठीक है। जैसे पहले कंटिन्यू जाता रहता था बार, अब तो जब से वैद्यशाला से दवाइयाँ स्टार्ट की है, उस टाइम से लेकर अब तक काफ़ी हद तक आराम मिला है। अच्छा, वैसे थोड़ा अगर आप इस तरह से पूछे, पहले कितनी देर में जाता था पेशाब करने, और अब औषधियाँ लेने के बाद, यहाँ ट्रीटमेंट लेने के बाद अब कितनी देर में ये बार पेशाब करने के लिए जाता है? पहले तो लगभग 5 मिनट के बाद लगभग बार जाता रहता था। अच्छा जी, हर 5 मिनट के बाद? तो अब तो काफ़ी घट गया है, जैसे औषधि देते हैं तो काफ़ी फर्क पड़ गया। लगभग कितनी देर में जाता होगा अब 15-15, 20-20 मिनट। 15-20 मिनट के 5 मिनट से वो 15-20 मिनट तक हो गया है लगभग, है ना जी? अभी तो 1 महीने का कोर्स और रहा है। चलो जी, बहुत अच्छा। चलिए, तो और वैसे इसकी हेल्थ में भी हमें कुछ सुधार दिख रहा है ना? हेल्थ में भी काफ़ी सुधार है, आप देख लीजिए। वजन भी बढ़ गया है, चेहरे पे भी चमक आ गई है इसकी। चेहरे में चमक आ गई। चलिए, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। ठीक है, आप औषधियाँ कंटिन्यू रखिए और 1 महीने बाद फिर से आपसे बात करते हैं। ठीक है जी, धन्यवाद।